देखो फ्रेंड, GMC गाड़ी है, मिसफायर मार रहा हूँ इसका। मैं अभी इधर सऊदी में बरमाजा बोला जाता है, अपने इंडिया में या दूसरी जगह कैलिब्रेशन बोला जाता है। टोटल कैलिब्रेशन इसका करना है। देखो, इसका टोटल खोला था, अभी इसका टोटल कैलिब्रेशन करने जा रहा हूँ कंप्यूटर से, तो उसके बाद से ये सही हो जाएगा।